দার্জিলিংয়ের ওই ভিড় ওই যানজট পর্যটকদের একদম প্রচণ্ড চাপ সেখান থেকে কিন্তু কিছুটা শান্ত পরিবেশে আসতে গেলে কিন্তু দার্জিলিং পাহাড়েই কিন্তু একাধিক অব্যিক প্লেস রয়েছে যার মধ্যে কিন্তু এই ছোটা মাঙোয়া আমরা এই মুহূর্তে যেই জায়গাটা তুলে ধরলাম সেই ছোটা কিন্তু এটা অন্যতম পাশাপাশি বড়া মাঙোয়া আছে এখান থেকে পায়ে হাঁটা দূরত্ব এই ধরনের প্লেসে এলে কিন্তু আলাদা একটা তৃপ্তি অনুভব করবে পর্যটকরা এখানে কিন্তু একেবারে অর্গানিক ফার্ম রয়েছে যেখান থেকে এখানকারই শাক সবজি তুলেই কিন্তু পর্যটকদের ডিনারে হোক লাঞ্চে হোক পরিবেশন করা হয় এবং এখানে একটা আলাদা শান্ত পরিবেশ চারিদিকে কিন্তু কমলালেবু বাগান অনেকেই মনে করে যে শিটংয়ে গেলেই কমলালেবু দেখা যায় না এমনটা নয় ছোটা বাংয়া বড় বাংলা এলে কিন্তু চারিদিকে আপনার যে হোমস্টেতে আপনি থাকবেন সেই হোমস্টে চারিদিক কিন্তু একেবারে কমলালেবুর বাগানে ভর্তি এবং সিজিনে এলে অর্থাৎ ডিসেম্বর জানুয়ারি ফেব্রুয়ারি মাসে এলে কিন্তু এখানে কিন্তু একেবারে চারিদিক কিন্তু একেবারে কমলা কালারে ভরে যাবে অর্থাৎ কমলালেবুতে ভরে যাবে ওই ভিড় ওই যানজট দার্জিলিংয়ে সেখান থেকে কিন্তু কিছুটা পর্যটকরা এখন শিফট করে অর্থাৎ বাইপাস করে চলে আসছে কিন্তু এই অবির প্লেসে দু তিন দিনের ছুটি কলকাতার ওই দাবদাহ থেকে দু তিন দিনের ছুটিতে কিন্তু পর্যটকরা এখানে আসতেই পারে নও দার্জিলিং এর পাহারে বা দার্জিলিং ডিস্ট্রিক্টে কিন্তু একাধিক অফবিট প্লেস যার মধ্যে অন্যতম কিন্তু এই ছোটমাঙ্গোয়াই এই ছোটমাঙ্গোয়াই এলে পর্যটকরা কি পাবে এবং কি দেখতে পারবে তাই আমরা আজকে তুলে ধরব এইটা তো पहले से ही নাম करके ये तीन जिले के बहुत जस्ट नीचे ये दार्जिलिंग आ, तीन चूल्हे के अंडर में या आर के अंदर में आता है ये तीन चूल्हे वो सब टिस्टा वैली वो सब हो गया है वो ये हमने ये होम स्टे ग्लोरियस होल्डे होम टू से सर्विस देना स्टार्ट किया है कोडिंग लॉजिंग वेरी करता है लेकिन ज़्यादातर हम ट्वेल्व हंड्रेड पर हेड करके ज़्यादातर कस्टमर को सीजन ऑफ सीजन के एक रहता है सीजन ऑफ सीजन आप हमसे कांटेक्ट करिए उसके बाद आप वो थोड़ा बहुत हम उसके बारे में भी बता देंगे कब सीजन है कब ऑफ सीजन है इधर आने में अब यहाँ पे एक दिन रहकर ये लामा हटात तकदा हो गया पेशोट वो सब आप साइट कर सकते हैं और यहाँ से यहाँ पे ये यह पीसफुल एरिया है जो आपको यहाँ पे एकदम शांति होगा कुछ हल्ला गुला नहीं होगा आप लोकल साइड सीन जगह जैसे वाटरफॉल हो गया ऊपर में एक व्यू पॉइंट है वो देख सकते हैं पैदल चल के ट्रैकिंग जैसा ही होगा और ऑरेंज की सीजन दिसम्बर जनवरी ऑरेंज पूरा होता है तो ऑरेंज का भी आप साइड सीन कर सकते हैं मिलता है आप हाथ से तोड़ के ही खा सकते हैं ऑरेंज हो सकते ऑर्गेनिक फार्मिंग है हम पूरा खेत का ही उगा उगा हुए गेस्ट को सब खिलाते हैं सब्जी वगैरह सब कुछ अब दाल और चावल ही खरीद कर लाना पड़ता है बाकी तब तो यहीं पे होता है यहाँ पर होम स्टे तो लगभग बीस होगा একদিকে কমলালেবু বাগান একদিকে নানান ধরনের ফুল এবং সবচেয়ে যেটা বড় কথা একেবারে সবুজে ঘেরা পাহাড় যা সত্যি কথা পর্যটকদের এই ধরনের অবৃত প্লেস কিন্তু একটা আলাদা করে নজর কেড়েছে इधर में ओ, दो ऑप्शन है एक रोटी एक लूची और आलू दम और आलू दम घूनी भी हो जाएगा ऐसा करके जो डिम मांगेगा उसका एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा अच्छा। ये, ये ब्रेकफास्ट में हाँ ब्रेकफास्ट में और लंच डिनर में लंच में आप लोग को दाल मिलेगा चावल पापड़ सलाद एक सब्जी और डिम करी ऐसा करके और नाइट में नाइट में थोड़ा इवनिंग स्नैक्स मिलेगा और पकौड़ा चाय हाँ सात साढ़े छः सात बजे के अंदर और रात नौ बजे डिनर लगेगा डिनर में और आलू फ्राई चिकन और रोटी खाएगा तो रोटी चावल खाएगा तो चावल में है। ये रहता है हाँ ये पैकेज में रहता है आपका नाम आ, मेरा नाम पूर्णिमा छ्री आपका लॉज का नाम हमारा लॉज का नाम ग्लोरियस होलीडे होम